इसके बार का पहले साउंड सुन लो इंजन का, बहुत खतरनाक खराब साउंड, जैसे ट्रैक्टर चला ट्रैक्टर। इनिशियल देख के मेरे को लग रहा है दो चीज़ें, एक तो इसके अंदर या तो टैपिट का साउंड हो सकता है, बट टैपिट का साउंड इतना खतरनाक नहीं होता है। सेकंड, इसका पिस्टन स्लैप कर रहा है, मतलब पिस्टन खत्म हो गया है, मतलब इसके अंदर इंजन ऑयल नहीं भी हो सकता है। चलिए पता करते हैं। उससे पहले इसका साइलेंसर से पानी जैसा कुछ निकल रहा था, वो आपको दिखाया था। एंड इसके इंजन देख के लग रहा है बिल्कुल फ्रेश है, मतलब कंपनी से अभी तक खुला नहीं है। मेरे को लग रहा है इसका रॉकर गियर है, क्योंकि इतना प्ले नहीं होता, इसी का साउंड हो रहा था एक्चुअल में, टक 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 करके। सिक्सटी परसेंट इसका साउंड क्लियर हो गया, बट फिर भी हम इसका इंजन ओपन करें, क्योंकि इसके अंदर जो 40% रह गया साउंड, वो मेरे को लग रहा है ये तो टैपिट तो पिस्टन गया है, क्योंकि इसका साइलेंसर में धुआं आ रहा था। पिस्टन काम करना पड़ेगा मेरे को, देखना इसका बिगिन मतलब कनेक्टिंग वो ख़राब है कि नहीं, क्योंकि इसका अंदर से इंजन ऑयल बिल्कुल भी नहीं निकला है। एंड इसका ये कैम्प में प्रॉब्लम हो सकते हैं, टाइमिंग चेन इसका चेंज करना ही पड़ेगा। ये देख सकते हैं बिल्कुल लूज़ है, टाइमिंग चेन भी इसका चेंज करना पड़ेगा। एंड इसका वेल्व का देखना पड़ेगा, वेल्व का भी आई थिंक काम हो सकता है। तो चलिए खोलते हैं। मेरे को लग रहा है कस्टमर ने कभी मोबिल फ़िल्टर क्या चीज़ है उसको पता ही नहीं। पहली बार तो ये लोकल है, कोई ब्रांडिंग नहीं है, पूरा सादा वाला है, ना महल का है, ना ही ओरिजिनल है, ना ये भैरव का है। कम से कम भैरव का देना चाहिए था, बट कस्टमर ने कभी भी ऑयल फिल्टर चेंज ही नहीं किया मेरे को लग रहा है, या तो एक बार चेंज किया, इसीलिए इसके अंदर से ऑयल पास ही नहीं हुआ, इसका इंजन ख़राब हो गया। ये पिस्टन में ज़्यादा स्क्रैचेस वगैरह नहीं है, तो इसका हेड में आई थिंक लीकेज है। इस पिस्टन को हम चेक करेंगे इसका रिंग का गैप, या तो हम इसमें स्टैंडर्ड साइज रिंग डालेंगे, या तो हम इसमें फास्टेज बोरिंग करेंगे। हमने इसके अंदर 0.25 mm का मतलब 10 साइज़ का बोल सकते हैं पिस्टन डाला है, उषा का जेन्युइन, मतलब बोरिंग किया। इसका बिगिन में प्ले हल्का सा है, बट ऊपर नीचे प्ले बिल्कुल भी नहीं है, तो बिगिन इसका चल जाएगा। हालांकि चलना नहीं चाहिए था, बट लकीली चल गया, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इसके अंदर इंजन ऑयल बहुत कम निकला था। उसके बाद हमने इसके अंदर क्रॉस बोरिंग किया है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। उसके बाद हम इसके अंदर ब्रांड न्यू टाइमिंग चेन डाल रहे हैं, टाइमिंग इसका ख़राब था, हालांकि इसका कैम सही था। इसमें डाल रहे हैं CT100 का क्लास प्लेट, इसमें एक्चुअली लग जाता है 36DD4008, ये पार्ट नंबर सब लगा सकते हैं। एंड हेड का कहानी ये है, हेड में ज़्यादा दिक्कत था। हमने इसके अंदर उषा का वेल्व डाला है, इस वेल्व को हमने रिजेक्ट करा है। ये है ब्रांड न्यू वेल्व उषा का जेन्युइन, आप उषा का ही डलवाइए या तो ओरिजिनल डलवाइए, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, इसका गाइड चेंज हुआ है, ये वेल्व पहले साउंड नहीं कर रहा था। गाइड कैसे चेक करते हैं, सिंपल सा है, ये वाला इसे कहते हैं गाइड, ठीक है। ये न्यू डाला है, इसको होल में प्रेस करेंगे और इसको कोई भी वेल्व हो उसको खींचेंगे हल्का सा। अगर ये जंपिंग करे हो, स्प्रिंग जैसा आ रहा ना, उसके बाद जोर से खींचेंगे तो टक करके साउंड आएगा, मतलब ये गाइड ठीक है, टक करके साउंड आया। गाइड खराब होने से, गाड़ी गर्म होने पे टैपिट का साउंड आएगा टक टक करके। एंड यहाँ पे प्ले चेक करते हैं, ये सही है। एंड गाइड खराब होने से इसके अंदर से ऑयल आएगा और गाड़ी स्मोक करेगा, हालांकि आपका पिस्टन वगैरह सही रहेगा। तो ये दोनों वेल्व चेंज हुए, दोनों गाइड चेंज हुए, दोनों ही गाइड चेंज हुए। ये देखो जंपिंग करा ना स्प्रिंग जैसा, मतलब ये गाइड इसका न्यूट्रल है, टक करके साउंड आएगा।
This is the most satisfying thing. गाइस न्यू MRP 510, इसका पहले प्राइस था 450, उसके बाद 460 हुआ, वही 510 2026 लेटेस्ट। इसके बाद भी 3-4 रुपये और भी बोल रहा है कि बढ़ेगा। ये है नॉर्मल मिनरल 2040 3000 प्लस। सो फाइनली इसका हो गया इंजन का काम ख़त्म। इसका टोटल लगभग काम हुआ है, चेन स्पॉकेट वगैरह, इंजन का काम टोटल वगैरह फ्रेश करके काम किया है, पॉलिश वगैरह थोड़ा कर दिया। तो गाड़ी का लुक देख सकते हैं, फ्रेश लग रहा है। इसका लॉक किट वगैरह भी न्यू डाला है, तो इसका गाड़ी का साउंड सुनते हैं। गाड़ी होगा एक्सेल में स्टार्ट। इसका इंजन बहुत साइलेंट आता है। गाड़ी स्टार्ट है, अभी साउंड सुनो, माइक के थ्रू साउंड सुनेगा। गाड़ी का साउंड गाइस बिल्कुल साइलेंट है एंड स्मूथ है। क्लच प्लेट वगैरह चेंज हुए इसका आपने देखा है। तो गाड़ी का कंडीशन बैक टू न्यू टाइप का हो चुका है। मैंने चलाया, बिल्कुल स्मूथ है, मतलब एकदम सेटिस्फाइड वाला साउंड निकला है। एंड गाड़ी ओवरऑल हैंडलिंग वगैरह बिल्कुल स्मूथ है। चेन स्पॉकेट वगैरह तो न्यू चेंज हुआ है, लॉक किट वगैरह। तो गाड़ी में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, सर्विसिंग वगैरह सब कुछ एकदम टकाटक डन है। सो इसके अंदर DRL क्या है, ब्लू DRL देख सकते हैं। एंड इसके अंदर हमने COET का प्रोजेक्टर डाला है, जो कि 2026 में अपडेटेड आया है न्यू मॉडल। ये देखो, इसमें लाइटिंग का प्रॉब्लम था, अभी ये प्रोजेक्टर है प्रॉपर फोकस लेगा। अभी इसमें लाइटिंग आपको कम मिलेगा इस जगह पे, बट जितना स्प्रेड आएगा ना वो पूरा कवर अप, रास्ता कवर अप करता है। जितना जाएगा उतना स्प्रेड हो जाएगा। तो ये लाइट फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, हमारा शॉप के नाम से सर्च कर सकते हैं, COET भारत कस्टम। तो फ्लिपकार्ट पे भी हम सेल करते हैं। वो वाला प्रोजेक्टर आपको मिल जाएगा, एकदम देख सकते हैं इसके अंदर। ये वाला प्रोजेक्टर मैं आपको ऑफ करके दिखाता हूँ, ये वाला प्रोजेक्टर। इसके अंदर डुअल प्रोजेक्टर आता है, इनबिल्ट फैन के साथ आता है। तो हाई बीम लो, मतलब डिफ्लेक्टर अगर किसी का ख़राब भी हो जाएगा ना, तो प्रोजेक्टर प्रॉपर लाइट है, क्योंकि ये रिफ्लेक्टर के ऊपर काम नहीं करता है। ये नॉर्मल इसके अंदर प्रोजेक्टर आता है, उसी से पूरा लाइट स्कैटर करता है। तो गाड़ी का ओवरऑल लुक देख सकते हैं, कंडीशन ठीक है, गाड़ी का फ्रेश है। लॉक किट वगैरह हमने तो न्यू डाला है, देख सकते हैं। तो इस वीडियो को गाइस यही पेन करते हैं। ये वाला वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना है। एंड नेक्स्ट वीडियो आई थिंक CBR का होने वाला है, तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन को ऑल प्रेस कर दिए। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।